ऐसे ही और एजुकेशन वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त उमेश शर्मा एक बार फिर हाजिर हूँ एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर के। दोस्तों, आपका सबसे बड़ा सवाल जो आपकी गले की सबसे बड़ी रस्सी बना हुआ है, सबसे बड़ा सवाल था कि सर ग्रुप डी के स्टेटस आ चुके हैं, एनटीपीसी के अभी नहीं आए, तो क्या ग्रुप डी के एग्जाम ही पहले होगी क्या? दूसरा आपका सबसे बड़ा सवाल था सर एग्जाम क्या अगस्त में ही होगी? सर कुछ भी नहीं समझ में आ रहा, प्लीज बताइए। तो दोस्तों, मैं पूरी डिटेल लेकर के आया हूँ, आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आपको अच्छा लगे तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है? और पहली बार विजिट किए तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और मुझे बताना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ कि आपको एनटीपीसी को लेकर के सबसे बड़ा सवाल था। मैं पहले भी आपको ये चीज बता चुका हूँ दोस्तों कि एनटीपीसी की जो एग्जाम होगी वो अभी नहीं होने वाली है, लेकिन फिर भी कई प्यारे दोस्तों को अलग अलग वीडियोस देख करके गुमराह हो रहे थे कि यार एग्जाम डेट कब तक आएगी, आखिर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। तो देखिए, मैं आपको ऑफिशियली न्यूज जो कि एनडीटीवी इंडिया ने ये चीज प्रोवाइड करवाई है वो मैं आपको स्क्रीन पे भी शो कर रहा हूँ। एनडीटीवी ने जब बात की रेलवे अधिकारियों से, घुमा फिरा के मैं बात नहीं करना जानता हूँ, मैं क्लियरली आपसे बात कर रहा हूँ। जब एनडीटीवी ने बात की कि सर क्या अगस्त में इसके एडमिट कार्ड जारी होने वाले हैं, एनडीटीवी अधिकारी ने जब बात की तो रेलवे अधिकारी ने क्लियरली ये बात बोली है कि सर ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि अभी तक तो एग्जाम की तिथि ही जारी नहीं हुई है, तो एडमिट कार्ड के तो कोई चांसेज ही नहीं बनते हैं। दूसरी बात ये आता है कि सर ऐसा क्यों, तो मैं आपको बता दूं प्यारे दोस्तों, क्योंकि अभी तक रेलवे अधिकारी ने जैसे कि बताया, आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा कि अभी जेई वगैरह की जो एग्जाम है, बाकी जो पेंडिंग एग्जाम है पहले उन्हें कंप्लीट करवाया जाएगा। और जो एनटीपीसी का जो शेड्यूल दिया हुआ था जून से सितंबर तक दिया हुआ था, सिर्फ यही मेन रीजन है कि ग्रुप डी की एग्जाम पहले नहीं होगी, पहले एग्जाम होगी एनटीपीसी की। ये बात गौर से सुन लीजिएगा, ठीक है? ये फिर एक और सवाल आता है कि सर ग्रुप डी का स्टेटस डाल दिया लेकिन एनटीपीसी का नहीं डाला, तो क्या करेंगे? क्योंकि इसमें भी कुछ असमंजस है। तो मैं आपको बता दूं कि ग्रुप डी में पहली बात तो टाइम लगेगा, क्योंकि जो फॉर्म रिजेक्ट हुए उनको दोबारा से मॉडिफिकेशन लिंक मिलेगा। फिर आता है कि सर एनटीपीसी के भी अगर फॉर्म रिजेक्ट हो गए तो क्या करेंगे, उनके लिए भी मॉडिफिकेशन लिंक मिलेगा। रेलवे बोर्ड मेरे जहां तक मेरा मानना है, जो गलती ग्रुप डी में की है तो वैसी गलती नहीं करेगा। अगर एनटीपीसी के स्टेटस आपको शो करेगा तो जो उन्होंने रिजेक्शन डाला है तो उस चीज में वो पहले ही सुधार कर लेगा इस चीज में, क्योंकि शॉर्ट टाइम में ज्यादा टाइम नहीं है। तो आप उन चीजों को ना सोच करके अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं कि एनटीपीसी की एग्जाम ही पहले होगी, जो मैं 100 डेज प्लानिंग में पहले भी शो कर चुका हूं। 12 सितंबर के बाद एनटीपीसी की जो है डिटेल्स आएगी, उससे पहले आपको 12 सितंबर से पहले ये जरूर हो सकता है कि आपको इस चीज के जो स्टेटस जानने के लिए आ सकता है और आपको पहले डेट जरूर आपको बताई जा सकती है। लेकिन जो भी आपकी जो डेट आएगी वो प्यारे दोस्तों वो सितंबर में ही आएगी। आप सितंबर के अकॉर्डिंग ही अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए, अपने प्रिपरेशन को बनाए रखिए, किसी के भी बातों में आकर के कंफ्यूज मत होइएगा। अगर आपको समझ में आया और आपको अच्छा लगा हो तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा और दोस्तों इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अभी के लिए इजाजत दीजिए, आपको कैसा लगा मैसेज करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत। ऐसे ही और एजुकेशन वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।